بسم الله الرحمن الرحيم وبه قال حدثنا محمد بن بشار بندار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن منصور عن مجاهد عن عقار بن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من اكتوى أو استرقى فقد برئ من التوكل. حضرت مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ عنہ اپنے والد حضرت شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں اور وہ روایت کرتے ہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من اکتوا او استرقا فقد برئ من التوکل, جس نے داغ لگوایا یا دم کروایا جھاڑ پھونک کروایا ایسا شخص توکل سے بری ہے. دوسری روایت ہے وبه قال حدثنا عبدة بن عبد الله الخزاعي قال حدثنا معاوية بن هشام عن سفيان عن عاصم الأحول عن عبد الله بن الحارث عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص في الرقية من الحمة والعين والنملة. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, وہ روایت کرتے ہیں کہ بے شک جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رخصت یعنی اجازت عطا فرمائی دم کروانے کی من الحمة. حمة کہتے ہیں اگر بچھو وغیرہ ڈنک مار دے تو بچھو کے ڈنک کے لیے, والعین نظر بد کے لیے, والنملتی اور اسی طرح انسان کے جسم پر خاص طور پر پہلو پر چھوٹے دانے نکل آتے ہیں اس کو نملہ کہتے ہیں, تو اس کے لیے بھی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دم کروانے کی اجازت عنایت فرمائی. یہ کتاب الطب کا حصہ چل رہا ہے, ترمذی شریف کی روایت ہے اور دو روایتیں آج آپ حضرات کے سامنے پڑھی گئی. پہلی روایت آپ حضرات کے سامنے آئی کہ آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جس نے جسم کو داغ لگوایا یا جس نے دم کروایا ایسا شخص توکل سے بری ہے, یعنی گویا کہ اس کا اللہ پاک پر توکل میں حصہ نہیں ہے, یہ اللہ پاک پر توکل کرنے والا نہیں ہے. یہاں سے ممانعت ظاہر ہو رہی ہے. لیکن جو دوسری روایت پڑھی گئی اس میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, یعنی آپ علیہ السلام نے اجازت عطا فرمائی دم کروانے کی, پھر تین چیزوں کا اس روایت میں تذکرہ آیا, جیسے بچھو وغیرہ ڈنک مار دے اس ڈنک کے لیے خاص دم وغیرہ جھاڑ پھونک ہوتے ہیں اس کی آپ علیہ السلام نے اجازت عطا فرمائی, اسی طریقے سے نظر بد لگ جائے اس کے لیے بھی آپ علیہ السلام نے دم کی اجازت عطا فرمائی ہے, اسی طرح خاص اسی طرح پھنسیاں ہوتی ہیں جسم پر پہلو پر آتی ہے چھوٹی چھوٹی چھوٹے دانے ہوتے ہیں اس کے لیے بھی آپ علیہ السلام نے دم کی اجازت عطا فرمائی. بالکل ابتدا میں آپ حضرت کے سامنے یہ بات عرض ہوئی تھی کہ طب دو طرح سے ہے یا طب کی دو صورتیں ہیں, ایک قسم طب الابدان کہلاتی ہے, دوسری طب الارواح کہلاتی ہے. طب الابدان سے متعلق کچھ تفصیل کے ساتھ آپ حضرات کے سامنے کئی دروس میں بات آ گئی. طب الابدان کہتے ہیں جسمانی بیماریاں اور اس کا علاج, پھر اس کی جو صورتیں تھی تفصیلات تھی وہ کسی نہ کسی درجے میں آپ حضرات کے سامنے بیان ہوا. دوسری قسم میں نے عرض کی تھی وہ طب الارواح کہلاتی ہے. طب الارواح بعض بیماریاں ایسی ہیں کہ جس کا علاج دم کے ذریعے سے
झाड़ फूंक के ज़रिए से, तावीज़ के ज़रिए से, इसके ज़रिए से करवाया जाता है। जैसे ख़ास तौर पर इसमें बाज़ चीज़ों का पर सरम ने भी फरमाया, ख़ास तौर पर जैसे बिच्छू वगैरह डंक मार दे, सांप डस ले, इसी तरीके से नज़र बद लग जाए जो कि हक है बिल्कुल, और इसी तरीके से ये जिस्म पर बाज़ दफ़ा ख़ास किस्म के दाने आते हैं उसके लिए भी ख़ास दम होता है, तो आप अलैहिस्सलाम ने इसके लिए इजाज़त अता फरमाई है। अब देखिए इसमें इफरात व तफरीत हमारे मुआशरे में जो रूहानी इलाज जिसको कहें आप, तिब्बुल अरवाह कहें, इसमें हम इफरात व तफरीत का शिकार होते हैं। इसमें एक फरीक या बाज़ हजरात बिल्कुल इसका इनकार करते हैं सिरे से, वो सिरे से दम को, तावीज़ को, झाड़ फूंक को, इसको शिर्क कहते हैं, इसको नाजायज़ हराम कहते हैं और सिरे से इसके कायल नहीं हैं। ये नज़रिया भी गलत है, ऐसा नहीं है, मुतलकन इनकार कर देना। इसके बरअक्स एक तबका ऐसा पाया जाता है जो हर चीज़ का इलाज तावीज़ समझता है, हर चीज़ का इलाज दम समझता है, हर चीज़ में झाड़ फूंक वगैरह और इन चीज़ों के पीछे भागता है, ये भी गलत है। इसमें देखें एतदाल का रास्ता, जिस हद तक हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इजाज़त दी, या बाज़ बीमारियाँ ऐसी हैं कि उसमें उसका इलाज ही दम है, तो शरीयत की हुदूद में रहते हुए शराइत के साथ इंसान दम भी करवा सकता है, कर भी सकता है, तावीज़ दे भी सकता है और तावीज़ ले भी सकता है, गले में लटका सकता है, बना के दे सकता है, दम भी कर सकता है, लेकिन इसके लिए उलमा ने कुछ शराइत लिखी है, उन शराइत और उन हुदूद में रहते हुए तावीज़ करना, दम करना, झाड़ फूंक करना ये जायज़ है। तो एक तरफ मैंने अर्ज़ की कि बिल्कुल इसका इनकार करना या इसको शिर्क और कुफर करार देना ये गलत बात है, क्योंकि हदीसों से साबित है। और ये बात समझ लें कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम से दम करना साबित है, तावीज़ बनाना साबित नहीं है, लेकिन दम करना साबित है। और बहुत सारे सहाबा से इसी तरीके से रिवायत में वाक़ियात आए हैं कि उन्होंने मरीज़ पर दम किया, मुअव्वज़तैन पढ़े, कोई और सूरत पढ़ी, तो वो मरीज़ ठीक हुआ। जैसे एक वाक़िया आप हज़रात के सामने भी आरिस किया था, हज़रत अबू सईद खुज़री रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक काफिले के साथ निकले, लश्कर के साथ एक जगह पड़ाव डाला, गांव था, खाने का वक्त था, इनको भूख लगी, इन्होंने उन गांव वालों से खाना मांगा, और मेहमान का हक है इकराम, लेकिन उन्होंने बुखल की वजह से या फिर मजहबी तासुब की वजह से कि ये मुसलमान है, उनको खाना देने से इनकार कर दिया। बहरहाल रात का वक्त आ गया, मुसलमानों ने मशवरा किया कि क़याम करते हैं, सुबह किसी और जगह चले जाएंगे, वहाँ खाने की तलाश कर लेंगे। इत्तेफाक से रात को ऐसा हुआ कि इस कबीले के सरदार को सांप ने डस लिया, तो अब लोगों में अफरा तफरी हुई। उस सरदार ने कहा जाओ किसी को लाओ गांव में, गांव में कोई ऐसा नहीं था जो इसका दम जानता हो या दम कर सकता हो। किसी ने मशवरा दिया कि काफिला ठहरा हुआ है, बुजुर्ग किस्म के लोग मालूम होते हैं, इनके पास चलते हैं। तो इनके पास आए, कहा कि अगर आप में से कोई जानता है हमारे सरदार को सांप ने डस लिया है, तो जो अमीर थे हज़रत अबू सईद खुज़री रज़ी अल्लाह अन्हु, उन्होंने कहा कि हम जाएंगे आपके साथ, लेकिन शर्त यह है कि तुम हमारा इकराम करोगे। तुमने हमारा इकराम करने से इनकार कर दिया, बेमुरव्वती दिखाई, जो अच्छी बात नहीं थी, तो हम इस तरह मुफ्त में नहीं करेंगे। उन्होंने कहा हम तो इसके बदले में अगर हमारा सरदार ठीक हुआ, पूरे बकरियों का एक रेवड़ तुम्हें दे देंगे। ये शर्त लगा दी, यानी मंजूर कर लिया। गए हज़रत अबू सईद खुज़री रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं मुझे कोई ख़ास दम तो मालूम नहीं था, लेकिन इतना मैं जानता था कि अल्लाह पाक ने कुरान में शिफा रखी है, तो मैं सूरह फातिहा पढ़ता रहा और उस जगह पर दम करता रहा, यहाँ तक कि वो जहर का असर ख़त्म हो गया, वो सरदार बिल्कुल ठीक हो गया। और शर्त के मुताबिक उन्होंने पूरी यानी बकरियों का एक पूरा रेवड़ इनके हवाले कर दिया। तो हज़रत अबू सईद खुज़री और बाकी सहाबा ने वो ले तो लिया, लेकिन मशवरा किया कि भाई हुज़ूर अलैहिस्सलाम से जब तक पूछेंगे नहीं ये हम इस्तेमाल नहीं करेंगे, तकसीम नहीं करेंगे। जब आए सुबह हुज़ूर अलैहिस्सलाम की खिदमत में पूरा किस्सा सुनाया,
तो आप अलैहिस्सलाम ने हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु से फरमाया, तुम्हें कैसे पता चला कि सूरह फातिहा इसका इलाज है? तो इन्होंने अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल, मुझे मालूम तो नहीं था, लेकिन इतना मुझे यकीन था कि अल्लाह पाक का कलाम है, और जब एक गलत किस्म के कलाम में भी असर हो सकता है तो ये तो अल्लाह पाक का कलाम है, इसमें असर क्यों नहीं होगा? तो मैंने पढ़कर दम किया। आप अलैहिस्सलाम ने बिल्कुल इनकी तायीद फरमाई और फरमाया, तुम्हारे लिए बकरियाँ लेना बिल्कुल दुरुस्त है, जायज़ है। यहाँ से उलमा ने इसीलिए मसला भी निकाला है कि अगर ये जो इलाज होता है, जैसे हम डॉक्टर के पास जाते हैं मुआवजा देते हैं, तो इसी तरह अगर कोई ये रूहानी इलाज, जिसको हम रूहानी इलाज से ताबीर करते हैं, तो इस पर भी अगर कोई हदिया वगैरह या इस तरह देना चाहे तो ले सकता है। ख़ुद से इंसान तमाम न रखे, बल्कि हमारे शेख मुलायम हज़रत मौलाना सरफराज खान सफदर रहमतुल्लाह अलैह ने एक मरतबा एक मजलिस में तावीज़ात की इजाज़त दी, हम सब मौजूद थे। ये शर्त थी कि तीन नफली रोज़े रखने हैं, और ये भी फरमाया उनके हज़रत के जुमला फरमाया कि ख़ुद से किसी से सुई भी नहीं मांगना, लेकिन अगर कोई बग़ैर मांगे ऊँट भी दे दे वो भी ले लेना, हज़रत का जुमला है। बहरहाल तो यहाँ से उलमा ने मसला निकाला है। दूसरी बात जो असल बात मैं अर्ज़ कर रहा था कि तिब्बुल अरवाह यानी ये जो रूहानी इलाज, तो इसमें एतदाल का रास्ता। अब बाज़ हज़रात इसका इनकार करते हैं, एक रिवायत में आता है जिसमें तमाइन के अल्फाज आते हैं और इस तरह कि ये लटकाना शिर्क है, कुफर है, तो माना सही समझ नहीं पाए। हमारे उलमा ने लिखा है, बुज़ुर्गों ने, कि तमाइन तमीमा की जमा है, उसको तावीज़ से ताबीर करके शिर्क करार दे दिया कि मुतलकन तावीज़ लटकाना शिर्क है। ऐसी बात नहीं है, असल में ज़माने जाहिलियत में उस वक्त वो गले में इस तरह सीपी जो होती है, सीपी नुमा एक चीज़ होती थी, इस तरह वो लटकाते थे और उस पर शिरकिया कलिमात पढ़ते थे, उसको तमीमा कहा जाता था। तो अब भी जैसे मैंने आप हजरात से शुरू में अर्ज़ किया कि तावीज़ दम जाड़ खून के जायज़ हैं मगर शराइत के साथ। क्या शराइत है इसकी? इसकी पहली शर्त उलमा ने ये लिखी है कि उस तावीज़ में या उस दम में जो जाड़ फूंक है उसमें कोई शिरकिया या कुफरिया कलमा ना हो, और ज़माने जाहिलियत में इस तरह होता था इसलिए मना किया। अगर उसमें कोई शिरकिया कलमा नहीं है, कुफरिया जुमला नहीं है, और वो तावीज़, वो दम, वो फूंक कुरानी आयत पर मुश्तमिल है, हदीस में मनकूल दुआओं पर मुश्तमिल है, या तजरिबात पर मुश्तमिल है, लेकिन जायज़ है, उसमें कोई शिरकिया कुफरिया कलमा नहीं है, तो जायज़ है। दूसरी शर्त उलमा ने इसमें यह लिखी कि इसमें कोई ऐसा कलमा ना हो जो मुहम्मल किस्म का हो, जिसका माना मालूम ही नहीं है। बाज़ तावीज़ात ऐसे होते हैं, बाज़ इस तरह दम वगैरह, कि उसमें जो कलिमात पढ़े जाते हैं वो बिल्कुल मजहूल होते हैं, अजीब किस्म के, उसका कोई माना समझ में, सर पैर समझ में नहीं आता। इससे भी उलमा ने मना किया है, अगर वो बिल्कुल लायानी और मुहम्मल किस्म के कलिमात पर मुश्तमिल है तब भी जायज़ नहीं है। तीसरी शर्त यह है कि इंसान उस तावीज़ को या उस दम को, उस फूंक को मुअस्सिर बिज़ात नहीं समझे, बल्कि मुअस्सिर बिज़ात अल्लाह पाक को समझे कि भाई सेहत देने वाली, शिफा देने वाली ये तावीज़ नहीं है, शिफा देने वाला ये दम करने वाला नहीं है, या इस दम में शिफा नहीं है। अल्लाह पाक का हुक्म होगा तो शिफा होगी, अल्लाह पाक का हुक्म नहीं होगा तो शिफा नहीं होगी। और ये सारे गलत तसव्वुरात ज़माने जाहिलियत में मौजूद थे, इसलिए उस वक़्त अलैहिस्सलाम ने मना किया। इसकी कई वजूहत उलमा ने लिखी, एक तो ये कि वो उस वक्त जो तावीज़ात करते थे, मंत्र पढ़ते थे, दम पढ़ते थे, उसमें शिरकिया कलिमात होते थे, या उसमें कुफरिया कलिमात होते थे, या उसमें अल्लाह पाक के साथ दूसरों से भी मदद मांगी गई होती थी, वो नाजायज़ थे। इसी तरीके से उनका यह अकीदा ये था कि ये जो असल तावीज़ किया गया है, ये दम पढ़ा गया, मंत्र पढ़ा गया, असल ये जो है शिफा देने वाला है, अगर ये पढ़ा जाएगा शिफा होगी, ये नहीं पढ़ा जाएगा शिफा नहीं हो सकती। तो ये तसव्वुर भी गलत है, शिर्क पर मबनी है। तो एक मुसलमान का अकीदा ये हो कि शिफा देने वाली ज़ात सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह पाक की है। बात आप हजरात की समझ में आ रही है ना? तो अब बात वाज़ेह हो गई कि हर किस्म का तावीज़ या मुतलकन इसको बिल्कुल नाजायज़ हराम कहना, ये बात दुरुस्त नहीं है। लेकिन
दूसरी बात इसके साथ ये समझ लें, उलमा ने ये भी लिखा है, हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने और दूसरे उलमा ने, कि बेहतर इसमें ये है और ज़्यादा मुअस्सर जो है वो दम है तावीज़ के मुकाबले में, क्योंकि दम हुज़ूर अलैहिस्सलाम से साबित है। लेकिन तावीज़ लिख कर बाकायदा इस तरह, ये आप अलैहिस्सलाम से तो साबित नहीं है लेकिन सहाबा से साबित है लिख कर देना, इसलिए चूंकि दम तो बराह रास्त हुज़ूर अलैहिस्सलाम से भी इसका सबूत मिलता है, तो ज़्यादा असर और ज़्यादा मुअस्सर जो है वो दम है बमुकाबला तावीज़ के। लेकिन बाज़ दफ़ा ये होता है पढ़ने के लिए अगर कुछ दिया जाए, सामने वाला पढ़ा हुआ नहीं होता, कुरान पढ़ा हुआ नहीं होता, वो नहीं पढ़ सकता, तो बाज़ दफ़ा उसको लिख कर दे दिया जाता है कि आप गले में लटका दें या बाजू में बांध लें। ये छोटे बच्चे होते हैं वो तो पढ़ने पर कादिर नहीं होते, तो बच्चों के गले में लटकाने के लिए दिया जाता है। वरना अगर बड़ा आदमी है, कुरान पढ़ा हुआ है, समझदार है, तो बेहतर ये है कि उसको पढ़ने के लिए दे दिया जाए। और जो आप हजरात के सामने चीज़ें अर्ज़ की गई, सांप का डसना, इसी तरह बिच्छू का डस लेना, जिस्म पर ख़ास किस्म के दाने उस वक्त आते थे, और इसी तरह तरीके से नज़रबद का लगना, ये तो ऐसी चीज़ें हैं कि इसका इलाज ही दम के ज़रिए से है। और हदीस में वाक़ियात आते हैं, हुज़ूर अलैहिस्सलाम एक हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है, आप अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए, एक बच्ची थी घर में, उसका रंग बिल्कुल ऐसा जर्द हो गया था उस बच्ची का। आप अलैहिस्सलाम ने जब उसको देखा तो आपने फरमाया इस बच्ची को नज़र लग गई है, इसको जो है दम करवाओ, इसको नज़र लग गई है। तो मालूम हुआ नज़र लगना हक है। इसी तरह रिवायत में आता है हज़रत सहल इब्न हुनैफ रज़ी अल्लाह अन्हु गालिबन बड़े खूबसूरत थे, इनका बदन बहुत खूबसूरत था, नरम व नाजुक। तो ये एक मरतबा गुसल कर रहे थे, तहबन बांधा हुआ था ऊपर का जिस्म, एक और सहाबी ने देख लिया, तो जब देखा इनको नज़र लग गई और ये एकदम बेहोश होकर गिर गए, इतनी सख्त नज़र थी। आप अलैहिस्सलाम को पता चला, आपने उनको तो नाराज़ भी हुए कि भाई माशाल्लाह क्यों नहीं कहा इस तरह, तुमने उनको नज़र लगा दी। और जिन की नज़र लगी थी उनसे आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि गुसल करो एक टब में, अपने जिस्म पर पानी बहाओ मुकम्मल, और वो जो मुस्तमल पानी है वो इस मरीज़ पर डाल दो। जब वो उस मरीज़ पर डाला गया वो ऐसा ठीक हुआ जैसे इसको कुछ हुआ ही नहीं था। इसलिए उलमा ने लिखा है कि नज़र बद का एक इलाज ये है। और ये याद रखे नज़र लगना हक है, हदीस में आता है, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया अलाइन हक़ुन, नज़र बद लगना हक है। और उलमा ने लिखा है कि ये जिस तरह एक इंसान जब देखता है, बाज़ लोगों की आंखों में ये असर होता है कि इससे जहरीले असरात निकलते हैं और वो सामने वाले पर लग जाते हैं, तो लगाने वाला उसको आइन कहते हैं, जिसको लग जाए उसको मायून कहते हैं। उलमा ने लिखा है बाज़ लोगों की आंखों में यह असर होता है, और बाज़ मशहूर भी होते हैं इस हवाले से ना कि इनकी नज़र बहुत लगती है, ऐसा होता है। तो सबसे पहले उनको इसका एहतमाम, बल्कि हर मुसलमान को चाहिए कि अगर किसी बच्चे को देख ले, किसी इंसान को देख ले, कोई अच्छी चीज़ देख ले, फ़ौरन माशाअल्लाह कहे या माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह कह दे, इसकी बरकत से नज़र नहीं लगती, अल्लाह पाक हिफाजत फरमाते हैं। तो नज़र का एक इलाज ये भी है। और उलमा ने यहाँ तक लिखा कि बाज़ दफ़ा ख़ुद अपने माँ बाप की नज़र भी बच्चे को लग जाती है, ये भी हो सकता है, इसमें इंसान के इरादे को दखल नहीं होता। तो नज़र का लगना हक है, इसी तरह ये बाज़ और चीज़ें हैं, तो इसका अहतमाम इंसान कर ले कि जो चीज़ देखे माशाल्लाह। बाज़ अल्लाह के बंदे ऐसे होते हैं उनको मालूम होता है हमारी नज़र, फिर अगर आप कहें वो जानबूझ के माशाल्लाह भी नहीं कहेंगे, ये बहुत नामुनासिब अमल है और एक मुसलमान के साथ ज़्यादती है, जुल्म है। नज़र इंसान को कहाँ से कहाँ पहुँचा, कब्र तक पहुँचा सकती है, तो इसका अहतमाम किया जाए। दूसरा इलाज इसका उलमा ने ये लिखा है कि जो जिसको नज़र लग जाए, तो यही जैसे हदीस में आया नज़र लगाने वाला क्या कर ले कि अपने जिस्म पर जो पानी बहा ले, गुसल कर ले, मुस्तमल पानी उस मरीज़ के लिए भिजवा दे, वो उससे नहा ले तो वो नज़र उतर जाती है। और इसी तरीके से नज़र के लिए जैसे बाज़ मनकूल दुआएं आती हैं, वज़ाइफ़ आते हैं, तो बाज़ इसमें देखिए दुआएं ऐसी हैं जो हदीस से साबित हैं, और बाज़ कुरानी आयात है, बाज़ चीज़ें ऐसी होती हैं जो मुजर्रबात कहलाती है, जो तजर्बे पर मबनी होती है, किसी ने किसी ख़ास तादाद में बुज़ुर्गों में से, बड़ों में से पढ़ लिया, उसका मकसद हल हो गया, अब उसने उसकी आदत बना ली। किसी ने वजीफ़ा पूछा, उन्होंने कहा भाई इतनी तादाद में पढ़ ले, बताते हैं ना 100 मरतबा ये पढ़ ले, 500 मरतबा, ये तजर्बात कहलाते हैं और इसमें कोई हरज नहीं है।
जैसे तिब्बुल अब्दान में आपके सामने अर्ज हुआ कि बहुत सारी दवाइयाँ ऐसी होती हैं जो तजर्बात से ईजाद हुई हुई होती है, चाहे मुफरदात के तौर पर इस्तेमाल की जाए या मुरक्कब के तौर पर मिलाकर, लेकिन वो एक तजर्बे के नतीजे में कामयाब साबित हुई होती है। तो बाज़ वज़ाइफ तजर्बे से क्या है साबित होता है कि ये इस मकसद के हल के लिए बड़ा मुअस्सर है ये वजीफ़ा, तो कोई हर्ज नहीं है इसमें। ये तो एक पहलू है इसका। तो शरीयत की हद में रहते हुए कि इसमें कोई शिरकिया कलिमा ना हो, इसमें कोई कुफरिया जुमला ना हो, कोई मुहम्मल कलिमा ना हो, और इंसान का एतिकाद यकीन कामिलन किस पर हो, अल्लाह पाक पर, इस सूरत में तावीज़ या दम करवाना या झाड़ फूँक करवाना जायज़ है। लेकिन दूसरी तरफ जैसे आजकल हम अपने माशरे में देख रहे हैं कि बहुत लोगों ने अपना ओढ़ना बिछोना ही ये बना लिया कि हर मकसद के लिए एक तावीज़, हर काम के लिए एक तावीज़, बस जो काम करवाना है वही भागते हुए फिर रहे। एक तो हमारे उलमा ने ये लिखा है कि हमने इसका नाम भी रूहानी इलाज रख लिया है, जो मुनासिब नहीं है। रूहानी इलाज किसको कहते हैं कि इंसान के अंदर जो अमराज है, तकब्बुर है, कीना है, हसद है, बुग्ज़ है, उसका जो इलाज अल्लाह वाले करते हैं ये रूहानी इलाज होता है, ये रूहानी इलाज नहीं है, इसका नाम हमने ये रख लिया। और दूसरा, हमने जो है इतना मुसलमान होने के बावजूद अपना एतिकाद और अल्लाह पाक पर एतमाद इतना कमज़ोर कर लिया है कि अब हम तावीज़ात के पीछे और जाली आमिलों के पीछे भाग रहे हैं। आमिल नाम रखना भी अजीब है, और अक्सर आप देखें इल्ला माशाल्लाह जो नेक है उलमा अल्लाह वाले बुजुर्ग, और वो ठीक है, इसमें हर्ज नहीं है, वो शरीयत के हदूद में रहते हुए और मखलूक के फ़ायदे के लिए तावीज़ देते हैं, दम करते हैं, बिल्कुल ठीक है। लेकिन इसमें आप अक्सर व बेशतर देख लें कि बाज़ ऐसे हैं उन नमाज के भी पाबंद नहीं है, बाज़ का हुलिया भी शरीयत के खिलाफ। और ये देखिए, ये ऐसी चीज़ है कि इसके लिए किसी इल्म की ज़रूरत नहीं है, किसी कोर्स की ज़रूरत नहीं है, ये बात समझ लें अच्छी तरह। तो इससे फ़ायदा उठाते हुए क्या है भाई, इसमें इस मैदान में इस तरह के लोग आ गए जो खुद बिल्कुल बेनमाजी किस्म के, बेअमल किस्म के, और अपना नाम आमिल, हमने नाम आमिल रख दिया, आमिल माने अमल करने वाला। और आप देख लेना किस तरह हमारे मर्द के अफसोस से कहना पड़ता है, ख्वातीन भी उनके पास जाती है और बेपर्दगी के साथ, हमारे माशरे में क्या कहानियाँ सामने आ रही है, आस्थाने बने हुए हैं और क्या क्या उनवानात से, यहाँ तक ये किस्से केसेस बने हैं कि ख्वातीन के इज्जतों को लूटा गया इस अमलियात के, तावीज़ात के उनवान से। तो आज वजह इसकी क्या है कि मैं अल्लाह पाक से भी दुआ मांग सकता हूँ, अल्लाह पाक का दरवाज़ा तो हर वक्त खुला है, लेकिन आज का मुसलमान के पास वक्त नहीं है कि वो अल्लाह पाक से दुआ मांग ले, दो रकात सलातुल हाजत पढ़कर अल्लाह पाक से अपने मसाइल हल करवाए। उनको हर मकसद के लिए एक तावीज़ चाहिए बस, फिर वो तावीज़ देने वाला चाहे कैसा ही हो, उसके अपने जिस्म से बदबू आ रही हो, मैल कुचैल वाला हो, बाल बिखरे हुए हों, बदबू के बबो के आ रहे हों, जाके उससे हम तावीज़ ले रहे हैं। वो खुद इस काबिल है कि उसको कलमा पढ़ाया जाए और उसको कुछ दीन की बातें सिखाई जाए। आज का मुसलमान इतना जो है इखलाकी तौर पर और अमली तौर पर इतना कमज़ोर हो चुका है, तो ऐसा नहीं। हाँ, अलबत्ता इसमें इतना है कि शदीद ज़रूरत के वक्त, मजबूरी की सूरत है या बाज़ बीमारियाँ जैसे मैंने कहा नज़रबद है, अब इसका तो डॉक्टर के पास इलाज नहीं है, डॉक्टर तो शायद नहीं मानेगा, वो कहेंगे भाई ऐसी चीज़ है ही नहीं, लेकिन नज़रबद हक हदीस में, अब डॉक्टर क्या इलाज करेगा इसका, तो इसका ख़ास दम है, इसका तावीज़ आता है, इसका दम होता है। इसी तरह बिच्छू, सांप, बाज हमारे बुजुर्ग हजरात होते हैं इनके पास इसके खास इजाज़तें होती है, दम होता है, वो उस दम के ज़रिए से क्या है उसका वो जहर ज़ाहिल करवा देते हैं अल्लाह पाक के हुक्म से। इसी तरह बाज़ फुंसियाँ जिस्म पर आती हैं, बाज़ बीमारियाँ, मुख्तलिफ बीमारियाँ हैं, उसका इलाज इसी तावी दम वगैरह के ज़रिए से होता है। और खुदा पर सलातु वस्सलाम का ये मामूल मुबारक रहा कि रात को जब बिस्तर पर तशरीफ़ ले जाते थे तो मुअव्वज़तैन सूरह फलक, सूरह नास पढ़कर अपने दोनों हाथ मुबारक पर दम करके पूरे जिस्म पर फेरते थे। बाज़ रिवायतों में सूरह काफिरून का भी आया है। और आखिर में जब बिल्कुल आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुनिया से पर्दा फरमाने का वक्त करीब था, वफात का वक्त, तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने दम किया और दम करके आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हाथ मुबारक पर दम करके आप अलैहिस्सलाम के हाथ मुबारक उनके जिस्म पर फेरे, ये ताकि ये जो मामूल है इसका नागा ना हो, इतना अहतमाम आपने फरमाया। ख़ास तौर पर ये जादू सहर वगैरह है, बाज़ लोग होते हैं बदबख किस्म के, वो हसद में आके या किसी भी वजह से, हालांकि जादू करना ये कुफ्र है, सहर की वजह से इंसान ईमान से महरूम हो जाता है,
लेकिन शहर भी एक हकीकत है। लेकिन याद रखें आजकल 99% हमारे जो इस तरह का तबका या बैठा हुआ है माल लूटने वाला, मुसलमानों का ईमान लूटने वाला, तो हर एक पैर आप पे जादू है, आप पे जादू है। किसने किया? आप फितरी बात है, नफसी आती आप पे जो है ना, आपके भाई किसने किया? आपके चचेजाद भाई ने किया, आपके कारोबारी पार्टनर ने कर दिया। खवातीन से कहेंगी कि भाई आपकी भाभी ने, आपकी जो है बहू ने कर दिया, सास ने कर दिया। फितरी बात है, अब जहन उसकी तरफ चला गया। ये सारा झूठ और फरेब पर मबनी है, इतना आसान भी नहीं है। और जो मुसलमान नमाज की पाबंदी करे, तिलावत की पाबंदी करे, साफ सुथरा रहने की पाबंदी करे और सूरह फलक सूरह नास पाबंदी से पढ़ के फूके, उस पर कोई दुनिया की ताकत जादू नहीं कर सकती। तो हम खुद इसका बहरहाल एहतमाम कर ले। तो आज हम इस फरेब में, और आखिरी बात बस अर्ज करके बात ख़त्म करता हूँ कि बास चीज़ों में अल्लाह पाक ने हर चीज़ में एक असर रखा है। आग में अपनी तासीर है, हवा की अलग तासीर, मिट्टी की अलग तासीर, पानी की अलग तासीर। इसी तरह एक मखलूक अल्लाह पाक ने पैदा की है, जिन्नात। जिन्नात ऐसी मखलूक है कि इनको अल्लाह पाक ने कुछ खसूसियात दी है। ये लतीफ़ मखलूक है और ये अल्लाह पाक ने इनको खसूसियत भी दी कि ये नज़रों से गायब हो सकते हैं, नज़र नहीं आने वाली। इंसान जितना चाहे ये गायब नहीं कर सकता अपने आप को, लेकिन जिन्नात कर सकता है। ये नज़रों में नज़र अगर नहीं आना चाहे नहीं आएगी, हमें मालूम नहीं होगा, मौजूद होगी। दूसरा, ये लम्हों में चाहे कहीं से कहीं पहुँच जाए, ये भी अल्लाह पाक ने इनको ताकत दी है। तो बाज़ दफ़ा इसमें भी अच्छे बुरे किस्म के होते हैं, शरीर किस्म के होते हैं, वो भी बाज़ दफ़ा इंसान पर असरअंदाज हो जाते हैं। तो इसका भी बहरहाल इलाज है, और दम के ज़रिए, तावीज़ के ज़रिए या इस तरह इसका इलाज करवाया जा सकता है। लेकिन एक बात इसमें समझ लें कि ये इस तरह की क़ुव्वतें बाज़ दफ़ा, ये इसके लिए मुसलमान होना भी शर्त नहीं है। बाज़ दफ़ा इसमें शैतानी क़ुव्वतें होती हैं। जिन्नात में हर तरह के हैं ना, मुसलमान काफिर। तो इसमें आप देखते हैं बाज़ दफ़ा हिंदू है, वो भी आमिल और जादूगर बना हुआ है, उसके साथ शैतानी क़ुव्वतों का जो है क्या होता है, इस्तेमाल होता है। बात समझ में आ रही है? तो एक बात बस आप ये समझ लें, तफसीलात में हम नहीं जाना चाहते इसकी, तो फिर एक मुस्तकिल दुनिया और तफसीलात है। बाज़ दफ़ा आमिल कहते हैं कि मैं अपने अमल के ज़ोर पर बताऊँगा ये चोरी किसने की है, अमल के ज़ोर के बताऊँगा कि भाई फलां इस वक्त कहाँ पर है। याद रखे, उलमा ने लिखा है कि इसकी कोई हकीकत नहीं है, और इस बुनियाद पर किसी को चोर समझ लेना और उस पर उसके खिलाफ कार्रवाई करना ये भी जायज़ नहीं है। बहुत सारी चीज़ें हैं ना, आप देखते हैं कोई कहते हैं भाई लोटा ले आओ, हम उसके अंदर पर्चियाँ डालेंगे, उस लोटे को घुमाएंगे। कोई क्या करता है, कोई क्या करता है, भाई किसी एक का नाम निकल आया, भाई ये चोर है, इसने चोरी की है, या ये इस अमल का जिम्मेदार है। मैंने कहा वो भाई फला आमिल ने नाम बताया है, अब जो है भाई ये 100% मुजरिम है, तो ये बदगुमानी के ज़ुमरे में आएगा, उलमा ने लिखा है। और इस बुनियाद पर किसी को अपना मुजरिम समझ लेना ये शरान नाजायज़ और हराम है। गैब का इल्म सिर्फ और सिर्फ किसको है? अल्लाह पाक की ज़ात को है। तो बहरहाल बस खुलासा ये निकला, जिस तरह तिब्बुल अब्दान एक हकीकत है, इसी तरह तिब्बुल अरवाह भी है, कि बाज़ बीमारियाँ ऐसी हैं कि जिसका इलाज दम के ज़रिए से भी होता है, झाड़ फूक के ज़रिए से, तावीज़ के ज़रिए से भी होता है। तो इसमें इंसान एतदाल का रास्ता अपना ले, न तो ये कि बिल्कुल इसका सिरे से इनकार करे, इसको शिर्क और कुफ्र करार दे, और दूसरी तरफ न ये हो कि अपने हर मसले का अहल सिर्फ और सिर्फ तावीज़ या दम समझे और बाकी नमाज और अपने आमाल की ज़िंदगी को छोड़ दे, ऐसा भी गलत है। अल्लाह पाक सही अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अलैह। وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب।